जब बच्चे को ज्यादा सर्दी या खांसी हो जाती है तो पेरेंट्स बहुत परेशान हो जाते हैं। घबराइए मत, कुछ आसान और असरदार उपाय बच्चे को जल्दी राहत दिला सकते हैं। पहला, बच्चे को स्टीम दिलाएं, लेकिन ध्यान रहे बहुत गर्म भाप ना दें। हल्की गर्म भाप नाक और गले की जकड़न खोल देती है। दूसरा, बच्चे को ठंडे पेय या आइसक्रीम बिल्कुल ना दें और कमरे में ठंडी हवा ना आने दें। तीसरा, बच्चे के सीने और पैरों में हल्का सरसों का तेल गुनगुना कर मालिश करें। इससे खांसी और जकड़न दोनों में आराम मिलता है। चौथा, बच्चे को हल्का गर्म सूप या दूध दें ताकि शरीर में गर्मी और ताकत बनी रहे। पांचवा, अगर सर्दी या खांसी 3 दिन से ज्यादा रहे या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। माँ बाप के लिए सबसे जरूरी है शांति और समझदारी। ऐसी और हेल्पफुल टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका छोटा स्वस्थ रहे यही हमारी दुआ है।